हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल एक्सेल कूल में। और आज हम बात करने वाले हैं कि जो हमारा कंप्रेसर होता है वो कंप्रेसर कैसे ख़राब होता है और उसको हम कैसे मीटर के द्वारा चेकिंग करते हैं कि वो कंप्रेसर सही है या ख़राब है। उसके वाइंडिंग को हम लोग मीटर से कंटिन्यूटी चेक करते हैं। तो आज हम उसी के बारे में बताने वाले हैं कि कंप्रेसर सही है या ख़राब है। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे और दिखाते हैं आपको कि कंप्रेसर कैसे चेक करते हैं सही है या ख़राब है। हेलो दोस्तों, ये हमारा पैनासोनिक का एसी है, ये आप देख सकते हैं। तो इसको हम लोग चेक करेंगे। ये हमारा कंप्रेसर है। कंप्रेसर के वायर को हम लोग निकाल दिया है। अब इसे चेक करेंगे कि कंप्रेसर हमारा सही है या ख़राब है। ये कैसे चेक करेंगे, तो आज हम आपको मीटर के थ्रू दिखाएंगे कि ये कैसे कंटिन्यूटी इसका चेक करेंगे। तो ये हमारा मीटर है, इसको हम लोग पहले रख लेते हैं कंटिन्यूटी पे। ये हमारा कंटिन्यूटी पे रख देता हूँ और दिखाता हूँ कि कैसे इसको चेक करते हैं। तो हेलो दोस्तों, ये देख सकते हैं कि ये हमने पूरा वायर कंप्रेसर का हम लोगों ने निकाल दिया है और ये चेक करते हैं कि कंप्रेसर सही है या ख़राब है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि कंप्रेसर कई तरीके का ख़राब होता है। एक होता है कि आपका कंप्रेसर चल रहा है लेकिन वो पंपिंग बराबर नहीं कर रहा है, तो वो भी एक ख़राब हो जाता है, जो कि नहीं है। लेकिन इसका वाइंडिंग क्या सही है या ख़राब है वो हम लोग टर्मिनल पे कंटिन्यूटी से चेक करते हैं। तो कैसे चेक करते हैं दिखाते हैं आपको मीटर से। ये हमारा मीटर है, इसको हम लोग पहले रख लेंगे कंटिन्यूटी पे। ये हमारा कंटिन्यूटी है, आप देख सकते हैं। इसको हम लोग यहीं पे लगा देते हैं ताकि आपको सामने से दिखे। ये मीटर अच्छे से पहले सेट कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये मीटर हम लोगों ने लगा दिया है, कंटिन्यूटी ऑन कर दिया है, ये देख सकते हैं। अब इसको हम लोग वाइंडिंग को आज चेक करने वाले हैं कि क्या इसका वाइंडिंग सही है या ख़राब है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, ये हमारा टर्मिनल है, रनिंग स्टार्टिंग कॉमन है। 3 टर्मिनल होते हैं कंप्रेसर में। तो ये देख सकते हैं, इसमें कंटिन्यूटी तो बराबर दिखा रहा है, इसमें भी कंटिन्यूटी बराबर दिखा रहा है और इसमें चेक करते हैं, इसमें भी कंटिन्यूटी दिखा रहा है। मतलब इस हिसाब से अगर देखेंगे तो हमारा कंप्रेसर जो है टर्मिनल बराबर दिखा रहा है। लेकिन अगर हम टर्मिनल को अगर चेक करेंगे, क्या ये कंप्रेसर अंदर वाइंडिंग तो बराबर दिखा रहा है, सही दिखा रहा है, लेकिन क्या ये कंप्रेसर ग्राउंड तो नहीं है, ताकि आप स्टार्ट करें और ये टर्मिनल बराबर दिखा रहा है। अगर अंदर ग्राउंड रहेगा तो कभी भी आप स्टार्ट करेंगे तो आपका MCB ट्रिप हो जाएगा, या तो वायर शॉर्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। तो इसके लिए हम लोग पहले क्या करेंगे, एक टर्मिनल पे एक पिन को रखेंगे, मीटर के पिन को, और ये कंप्रेसर का जो डिस्चार्ज होता है, चाहे वो सेक्शन को ले लीजिए चाहे डिस्चार्ज, मतलब ऐसा चीज़ जो हमारा पाइप जो है, पाइप करेक्ट रहना चाहिए हमारे कंप्रेसर से। तो हम लोग पहले चेक करते हैं इसके डिस्चार्ज पे। अब चेक करते हैं, देखते हैं कि क्या ये ग्राउंड है। जी बिल्कुल, ये तो ग्राउंड दिखा रहा है हमारा कंप्रेसर, मतलब हमारा वाइंडिंग तो बराबर दिखा रहा है लेकिन अंदर से पूरा शॉर्ट होकर के एक हो गया है। तो ये हमारा डिस्चार्ज में देखिए, ये पूरा ग्राउंड बता रहा है। और हम यहाँ से टर्मिनल को चेक करते हैं, ये कि यहाँ पे लगाते हैं और फिर उसके बाद पाइप में लगाते हैं। तो यहाँ पे भी वही शॉर्ट दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये हमारा कंप्रेसर ख़राब हो चुका है। तो सीधी सी बात है, अगर कोई भी टर्मिनल से अगर आपको पाइप में ग्राउंड दिखाता है, मीटर में कंटिन्यूटी दिखाता है, तो ये हमारा कंप्रेसर ख़राब हो चुका है। तो इसको चालू ना करें। और इस तरह से हमारी कंप्रेसर चेकिंग होती है, वाइंडिंग, क्या वाइंडिंग सही है, ग्राउंडिंग तो नहीं है। तो इस तरह से हमारी मीटर के द्वारा हम लोग चेक कर सकते हैं वाइंडिंग को। तो आप समझ गए होंगे कि ये कैसे चेक करते हैं। तो गाइज़, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलते रहे। और कुछ भी अगर कमेंट करना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, कुछ भी पूछना चाहें तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो गाइज़, चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारे चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच।